MT-15 2020 मॉडल V1। तो इसमें छोटा सा इंजन का नॉइज़ आ चुका है। तो सबसे पहले आप लोगों को इंजन का नॉइज़ सुनाएंगे। बहुत ही गंदा नॉइज़ निकल चुका है इस बाइक से। इसका मतलब ये नहीं है जो इसका टाइमिंग चेन ही ख़राब हुआ, तो और भी कुछ हो सकता है, क्योंकि बाइक चला हुआ है सिर्फ 40,000 किलोमीटर। तो 40,000 किलोमीटर में नॉर्मली तो टाइमिंग चेन ख़राब नहीं होता है। इसको अभी फटाफट खोलना चालू कर देंगे। पूरा इंजन खोलने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हेड का कवर खोलेंगे और वाटर पंप को निकाल देंगे बाहर। तो देख ही सकते हो पूरा खोल चुका हूँ। अंदर का कंडीशन बहुत ही बढ़िया है। कस्टमर ने इंजन ऑयल भी डाला लिया है, तो इंजन ऑयल भी ख़राब नहीं हुआ अभी तक, लेकिन ऐसा कंडीशन हो चुका है। तो इसमें से देख रहा हूँ मैं टाइमिंग चेन, तो मैं जैसे बोला था 40,000 किलोमीटर में कुछ भी नहीं होता है। तो देख ही सकते हो आप लोगों का सामने में है, टाइमिंग चेन बिल्कुल सही है, कुछ भी लूज नहीं है। इसको अभी पूरा खोल के रॉकर वगैरह जितना भी सारा का सारा सामान को बाहर करने वाले। देखो साउंड ऐसा है जो इसका हेड से ही हो रहा है और किधर से भी नहीं हो रहा है, क्लच कवर से भी नहीं हो रहा है, मैग्नेट कवर से भी नहीं हो रहा है, और इसका क्रैंक का भी कोई नॉइज़ नहीं है, सिर्फ हेड का ही काम है। ब्लॉक पिस्टन का भी काम नहीं होगा। तो मैंने सारा सामान एक एक करके निकाल चुका हूँ। तो इसमें मेरे को फॉल्ट मिल चुका है। प्रॉब्लम कोई भी रॉकर वगैरह ख़राब नहीं हुआ। तो देख ही सकते हो इसका पार्ट नंबर B0T मतलब BS6 का इंजन है ये 2020 मॉडल। तो ये रहा VVA रॉकर। VVA रॉकर में भी कुछ भी ख़राब नहीं हुआ, सिंपल। अभी आप लोग गेस कर सकते हो क्या ख़राब हो सकता है। और ये रहा डी कंप्रेसर, तो ये भी कुछ भी डैमेज नहीं हुआ, सिर्फ एक ही पार्ट इस बाइक का डैमेज हो चुका है और उस पार्ट को नया लगाना पड़ेगा, वो कोई भी रिपेयर वगैरह नहीं होता है। और ये रहा टेंशनर, बिल्कुल सही है, इसमें भी कोई भी दिक्कत नहीं है। बट सारा सामान सही है तो ख़राब क्या हुआ, ये वाला कैमशाफ्ट ख़राब हो चुका है गाइस। तो इसका बेयरिंग सीज हो चुका है और कस्टमर बोल रहा था धीरे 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 धीरे, मतलब नॉइस अभी एंड वक्त पे आके बहुत ही ज़्यादा हो चुका है। तो इसकी वजह से अभी बाइक को खोलना पड़ा। तो देख ही सकते हो इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। ये अभी पूरा कंप्लीट क्रैंकशाफ्ट को चेंज कर देंगे, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो ही जाएगा। और इंजन का क्लीनिंग भी देख सकते हो आप लोग, अगर बढ़िया से टाइम टू टाइम इंजन ऑयल वगैरह चेंज करा लेते हो तो इंजन बिल्कुल क्लीन रहता है। उसमें कोई भी डीप क्लीन करने का ज़रूरत नहीं है। जैसे आप लोग बोलते हो ना इंजन फ्लश करेंगे, अगर टाइम से सारा काम हो जाएगा तो इंजन फ्लश करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ टैंक में एक, मतलब फ्यूल टैंक पे एक कार्बन क्लीनर डाल देना, जो यामा से आता है वही। तो क्या होगा आप लोगों का हेड में पिस्टन, हेड का वाल्व सारा कुछ क्लीन हो जाएगा ऑटोमेटिकली, कुछ भी खोलने का ज़रूरत नहीं है। देख ही सकते हो इस बाइक को मैंने जैसे खोला, 40,000 किलोमीटर रनिंग हो चुका है, फिर भी इंजन बिल्कुल क्लीन है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं निकला। सिर्फ एक बेयरिंग ख़राब हो चुका है क्रैंकशाफ्ट का, और साथ में क्रैंकशाफ्ट थोड़ा सा घिस चुका है। तो इसकी वजह से अभी क्रैंकशाफ्ट को चेंज कर देंगे तो हो जाएगा। उसका ज़्यादा भी प्राइस नहीं है, 1650 रुपये के आसपास प्राइस है। इसका ही नया लगाना पड़ेगा, सिंपल काम है गाइस। एक छोटा सा सामान लगा दिए तो प्रॉब्लम काफ़ी आसानी से सॉर्ट आउट हो चुका है। और एक बात बोल देते, ऐसा कंडीशन में क्या हो जाता है गाइस, ऐसा सिचुएशन में कभी कभी क्या हो जाता है, कस्टमर बाइक लेके जाता है मैकेनिक के पास, तो मैकेनिक को बोलते हैं कितना खर्चा आएगा। मैकेनिक को तो कुछ समझ में नहीं आता है, वो डायरेक्टली बोल देता है रॉकर ख़राब हो चुका है, नहीं तो क्रैंक ख़राब हो चुका है, मतलब कुछ भी बोल देता है और एंड वक्त पे जाके बहुत ज़्यादा खर्चा बता देता है। उस टाइम कस्टमर थोड़ा सा डर जाता है, मैं इधर में खुलाऊँ कि नहीं खुलाऊँ। मेरा पास आया, मेरे को अगर नॉर्मली पता नहीं चलता है ना साउंड, कस्टमर को मैं बोल देता हूँ मैं खोल के चेकआउट करूँगा, उसके बाद देखूंगा आपका बाइक का कौन सा सामान ख़राब हो चुका है। अगर उसका ज़्यादा प्राइस है, आप नहीं लगा सकते हो, तो पहले जैसे लगा के छोड़ देंगे, खाली मेरे को वो सर्विस चार्ज दे देना खोलने और लगाने का, मैं ऐसे बोल देता हूँ हर कस्टमर को। अभी इधर का हम लोगों को कैमशाफ्ट लगाना बिल्कुल कंप्लीट हो जाता है और इसमें छोटा सा एक टाइमिंग भी रहता है। इस टाइमिंग को सही से नहीं बैठेगा तो बाइक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाएगा, जैसे लेट स्टार्ट होगा और साथ में पिकअप भी डाउन हो जाएगा और ओवर हीटिंग आएगा, माइलेज भी थोड़ा सा गिर जाएगा, मतलब बाइक चलाने में कोई भी मज़ा नहीं आएगा, अनकंफर्टेबल लगेगा उस टाइम पे बाइक को। और इसका रॉकर भी सही से गाइस मिलाना पड़ेगा, क्योंकि रॉकर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रॉकर अगर सही से नहीं बैठेगा तो इंजन से टिक टिक करके नॉइज़ आएगा, वो तो बंद होगा ही नहीं। रॉकर एक ऐसी चीज़ है, रॉकर को अगर सही से नहीं बैठाया जाएगा, मतलब परफेक्टली बैठना पड़ेगा इसको, उसके बाद ही जाके बढ़िया चलेगा। अगर ज़्यादा टाइट भी हो जाएगा फिर भी साला प्रॉब्लम आ जाएगा, अगर लूज रहेगा फिर भी प्रॉब्लम रहेगा। एकदम मेजरमेंट चाहिए इसमें, हर कोई मैकेनिक नहीं कर सकता इस बाइक का, मैंने देखा हूँ, और बहुत भाई को तो आता है, वो तो अच्छा से कर देता है, कोई दिक्कत नहीं है। इस काम का हम लोग चार्जेस भी बताने वाले हैं और टोटल कितना खर्चा आएगा वो भी बताएंगे। और इंजन ऑयल वगैरह तो चेंज होगा नहीं, क्योंकि मैंने तो पूरा इंजन खोला नहीं है, सिर्फ हेड कवर खोला है और वाटर पंप को बाहर निकाला है, बस मेरा काम इतना ही था। इतना सा काम के लिए छोटा सा ही एक सर्विस चार्ज आएगा इसमें। तो देख सकते हो ये वाला काम करता है VVA रॉकर को एक्टिव करने के टाइम पे, तो ऐसे ही बाहर आ जाता है, उसी टाइम पे VVA एक्टिव हो जाता है। तो फाइनली पूरा बाइक का मैंने लगा दिए है, तो अभी स्टार्ट करके चेकआउट करने वाले हैं। एक्चुअली इसका नॉइज़ बंद हुआ कि नहीं वही दिखाएंगे आप लोगों को। और इस बाइक का सिंपल काम था यही, छोटा सा एक कैमशाफ्ट चेंज करना। तो अभी स्टार्ट करेंगे, तो देख सकते हो बाइक स्टार्ट भी हो चुका है और इसका साउंड भी बंद। 40,000 से ज़्यादा ही चला हुआ है इस बाइक।
तो फिर भी एक पैम सेफ्टी ख़राब हुआ, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम हुआ ही नहीं। बाइक बहुत ही ज़्यादा मेंटेन में चलाते हैं कस्टमर। मैंने वो जो इंजन का नॉइज़ था एकदम से घर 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 मतलब कुछ टूट चुका है, एकदम से सॉर्ट आउट हो ही चुका है प्रॉब्लम। तो आप लोग का बाइक में अगर कुछ भी बड़ा से लेकर छोटा तक प्रॉब्लम हो जाए, कोई दिक्कत नहीं। कभी भी ऐसा मत सोचना जो पहले जैसा बनेगा कि नहीं, बिल्कुल पहले जैसा बन जाएगा। जैसे कंपनी से आता है वैसे ही बन जाएगा। इस बाइक में अभी हम लोग कार्बन क्लीनर भी डालने वाले हैं, क्योंकि इसका पिस्टन का बहुत कंडीशन ख़राब है। इंजन का साउंड का प्रॉब्लम बिल्कुल सॉर्ट आउट। तो अभी कार्बन क्लीनर डालने जा रहा हूँ, क्योंकि इसका पिस्टन मैंने देखा हूँ बहुत ज़्यादा काला हो चुका है। जैसे मैंने प्लग खोला था इस बाइक का, तो अंदर में देखा था बहुत ज़्यादा काला काला हो चुका है, ब्लैक। इसके लिए कार्बन क्लीनर डाल दिए, वो आराम से काम कर लेगा। और इस काम का सर्विस चार्ज लिए हम लोग 500। तो गाइस अभी बाइक को डिलीवरी करने वाले हैं। तो मेरा चैनल में अगर नए है तो चैनल को फॉलो करके रखना और लाइक कमेंट शेयर भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।